لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، فاطر السماوات والأرض، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. نماز گزاران عزیز، سلسلہ بحث تفسیر نماز، جس کے ذیل میں کل اور پرسوں ہم نے اذان اور اقامت کے حوالے سے گفتگو کیا تھا، بہرحال نماز کے بارے میں آپ نے بہت کچھ سنا ہوگا علماء اکرام سے، اور آپ نے خود بھی مطالعہ کیا ہوگا، آیات، روایات، حکایات وغیرہ ضرور آپ نے سنا ہے، لیکن مختصر سا وقت تھوڑا سا ہم لگائیں گے ان دنوں تفسیر نماز کے حوالے سے، اس غرض سے کہ نماز میں ہے کیا، نماز کیوں پڑھی جاتی ہے، اور نماز کی ادائیگی میں معانی اور مفاہیم کا کتنا بڑا رول ہے۔ بہرحال نماز کی فضیلت کے حوالے سے چونکہ تفسیر نماز عنوان ہے، تو ایک دو روایت آپ کی خدمت میں عرض کر دینا مناسب سمجھتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ کی خدمت میں یہ بھی بیان کر دوں کہ یہ جو ہم نے عنوان کا انتخاب کیا ہے، اس کے لیے کافی کتابیں، تقریباً 5 کتابیں ہم مورد مطالعہ قرار دے رہے ہیں، اس میں سے 2 آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں۔ ایک راز ہائے نماز آیت اللہ جوادی عمودی کی، دا سیکرٹس آف پریئر، اس کا انگلش میں بھی ترجمہ ہے، ہے نا، راز ہائے نماز آیت اللہ جوادی عمودی، اور ایک کتاب ہے سیمائے نماز استاد شیخ حسین انصاریہ۔ یہ 2 زیادہ توجہ، یعنی جو بھی ہم بیان کریں گے تقریباً 60% ہمارا میٹر ان 2 کتابوں سے رہے گا، باقی دوسری کتابوں سے بھی اور انٹرنیٹ سے بھی انشاءاللہ استفادہ کریں گے۔ تو فضیلت نماز کے حوالے سے عرض کر دوں آپ کی خدمت میں، رسول خدا فرماتے ہیں کہ جب بندہ واجب نماز ادا کرتا ہے، اس حالت میں کہ اس کا دل، اس کے کان اور اس کی آنکھیں سب خدا کی طرف متوجہ ہوں، تو وہ نماز کو مکمل کرنے کے بعد ایسے ہو جاتا ہے جیسے وہ ابھی ابھی ماں کے پیٹ سے باہر آیا، یعنی اتنا پاک ہو جاتا ہے کہ جس طریقے سے ایک معصوم بچے کا کوئی گناہ نہیں ہوتا، ویسے اس نمازی کا کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ یعنی شرط کیا ہے اس حدیث، اس میں روایت میں، کہ انسان کا نہ فقط اس کی باڈی نماز میں کھڑی رہے، بلکہ اس کا دل خدا کے حوالے ہو جانا چاہیے، اس کی آنکھیں اور اس کے کان، یعنی نماز میں جب تک ہے تو وہ صرف اور صرف اپنی ہی قرآت کی آواز کو سنیں، لوگوں کی اور دنیا کی نئی رنگینیوں کو نہ سنیں، دیکھے تو صرف اور صرف پروردگار کو دیکھے، یہ محسوس کرے کہ میں خدا کے سامنے کھڑا ہوا ہوں، میں خدا کو دیکھ رہا ہوں۔ اس حالت میں اگر کوئی نماز پڑھے تو آخری جو عربی کا جملہ جو استعمال ہوا ہے وہ یہی ہے کہ یومن ولدتہ امہ، تو پھر وہ ایسے بن جاتا ہے کہ جیسے ابھی ابھی ماں نے اسے جنم دیا ہو، اتنا پاک و پاکیزہ وہ بن جاتا ہے۔ ایک اور حدیث ہے، لا سہم فی الاسلام لمن لا صلاۃ لہ، یعنی جس کے پاس نماز نہیں ہے اس کے پاس اسلام ہی نہیں ہے، ہے نا، پیغمبر کی حدیث ہے۔ یعنی کیا مطلب، یعنی جو نماز نہیں پڑھتا تو دین اسلام کے جتنے سارے فوائد ہیں وہ ان فوائد سے محروم ہے، جو فائدہ اسے اسلام سے حاصل ہونا ہے
वो फ़ायदा उसे हासिल नहीं होगा अगर वो बेनमाज़ी है। या फिर एक और हदीस पैगंबर फरमाते हैं कि लिकुल्ले शैइन आफतुन व आफतुद्दीन तर्कुस सलात, हर चीज़ के लिए एक मुसीबत और आफत है और दीन की आफत वो नमाज का तर्क कर देना ना। यानी अगर कोई चीज़ नमाज को फासिद करती है तो वो तर्के नमाज है, दीन को अगर कोई बर्बाद करती है कोई चीज़ तो वो तर्के नमाज है। अगर इंसान नमाज को छोड़ देता है तो गोया उसके पास दीन में से कुछ भी नहीं है। आखिरी एक और हदीस ये भी पैगंबर से है कि लिकुल्ले शैइन वजहुन वजहु दीनुकुम अस्सलात, हर चीज़ का एक चेहरा होता है, यानी हर चीज़ की एक पहचान मखसूस जरिए से होती है और तुम्हारे दीन की पहचान तुम्हारी नमाज है ना। अगर नमाज है तो गोया आपका दीन है। चेहरे का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया गया, इसमें उलमा ने बयान किया है, इसलिए कि पहचान चेहरे ही से होती है। आप कोई भी पासपोर्ट देखें, वोटर आईडी देखें, आधार कार्ड देखें, उसमें इंसान की बॉडी नहीं रहती, सिर्फ इंसान का चेहरा ही रहता है ना। तो पूरे दीन की पहचान उसका चेहरा क्या है, नमाज है। अगर नमाज है तो मतलब ये कि उसका चेहरा है, उसकी शिनाख्त है दीन के अंदर। और जाहिर सी बात है कि तफसीर नमाज को जो हम बयान कर रहे हैं तो यहाँ हमारी मुराद कतअन भी अहकाम नमाज वगैरह बयान करना मकसद नहीं है, कि मतलब नमाजी का लिबास कैसा होना चाहिए। यहाँ इस फ़र्ज़ के साथ तफसीर को बयान किया जा रहा है कि आप पूरे तरीके से आमादा हो चुके हैं, मुकद्दमात नमाज आप तैयार कर चुके हैं, आप सिर्फ नमाज के लिए आप खड़े हो रहे हैं। इस फ़र्ज़ के साथ हम अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ा रहे हैं। हाँ, लेकिन कुछ बातिनी शरायत हैं, उनमें से हुज़ूर क़ल्ब है, यानी इंसान का दिल खुदा के हवाले हो जाए, ये बहुत अच्छी चीज़ है। उम्मीद एक शर्त है, बातिनी शर्त है नमाज की, यानी क्या, मैं आ रहा हूँ परवरदिगार की बारगाह में, मेरे अल्फाज मेरी ज़बान में जान नहीं है लेकिन मुझे खुदा के ऊपर भरोसा है, उम्मीद है कि मैं चूँकि आ गया हूँ तो खुदा मेरी नमाज को कबूल करेगा, है ना। कभी ये सोच कर ना बैठे इंसान कि क्या फ़ायदा, मैं तो गुनाहगार हूँ, मैं नमाज़ पढ़ूँगा कबूल होगी या नहीं। अगर कोई ये सोच कर नमाज को छोड़ता है तो वो डबल गुनाह कर रहा होता है, लिहाजा एक उम्मीद लेकर वो आए। इसी तरीके से हया, यानी क्या, मैं गुनाहगार हूँ इसके बावजूद भी खुदा मुझे बुला रहा है ना। कभी कभी आप देखें कोई ऐसे आदमी के ऊपर आप एहसान करते हैं जो आपका दुश्मन है तो वो आपके सामने शर्मिंदा होता है कि मैंने उसके साथ जुल्म किया लेकिन वो मेरे साथ एहसान कर रहा है। तो हम खुदा के ऊपर जुल्म कर रहे हैं हर तरीके से, है ना। खुदा की ज़ात इतनी कुदरत रखने के बावजूद बहुत ही मज़लूम ज़ात है, इतना सब कुछ उसने दिया है ना, लेकिन हम उसके लिए कुछ भी नहीं करते। तो हम एक हया लेकर आ रहे हैं कि शर्मिंदा, हमारी हैसियत कुछ भी नहीं है लेकिन इतना अजीम खुदा हमें जगह दे रहा है। और इसी तरीके से एक मुहिम तरीन शर्त जो है वो तफहुम है, यानी नमाज के अल्फाज और मानी को समझना। मैं सूरह हम्द तो पढ़ रहा हूँ लेकिन सूरह हम्द में क्या है मुझे मालूम नहीं है। हमारी एक इल्लत जो नमाजों से तवज्जो हटने की ये है कि हम नमाज की हकीकत से वाकिफ नहीं हैं, नमाज में हम क्या पढ़ रहे हैं ये हमें मालूम नहीं है। तो तफहुम बहुत ज़रूरी है। अच्छा, अब आइए तफसीर नमाज का असल आगाज़ यहाँ से होगा। तो अगर आप अरकान नमाज को देखेंगे तो सबसे पहले क्या है, नियत है ना। सबसे पहले नमाज के लिए या किसी भी अमल के लिए नियत है। और जब हम नियत की बात करते हैं तो बहरहाल इंसान अपने हर अमल को खुदा से करीब होने के लिए अंजाम देता है, दे सकता है।
अगर एक खातून घर में बर्तन धुल रही है तब भी वो ये नियत कर सकती है कि मैं ये बर्तन धुल रही हूँ खुदा से करीब होने के लिए, कुर्बतन इल्लल्लाह की नियत से वो काम भी कर सकती है, वो कपड़ा भी धुल रही है, घर की सफाई भी वो कर रही है कुर्बतन इल्लल्लाह। एक मर्द घर के बाहर निकल रहा है, मैं हलाल रोज़ी खुद के लिए अपने बीवी बच्चों के लिए कमाने के लिए मैं जा रहा हूँ कुर्बतन इल्लल्लाह। इंशाअल्लाह खुदा बंद आलम हलाल रोज़ी कमाने के लिए वो मदद भी करेगा। इंसान बहरहाल उठते बैठते किसी भी अमल के लिए है ना वो नियत कर सकता है। तो नियत का मतलब क्या है? कुर्बतन इल्लल्लाह, यानी अल्लाह से करीब होने के लिए। तो एक बात मैं बता दूं कि किसी भी नमाज के लिए ज़बान से नियत का दोहराना वाजिब नहीं है, लाजिम नहीं है कि अगर मैं आ गया और अल्फाज मैंने अदा नहीं किया तो ऐसा नहीं कि मेरी नमाज बातिल हो जाएगी। मिसाल के तौर पर मैं वज़ू कर रहा हूँ इसलिए कि सुबह की नमाज अदा करूँगा, तो वज़ू करके मैं घर से निकल रहा हूँ सुबह की नमाज के लिए, बाई चांस मुझे थोड़ी सी देर हो गई इतनी कि इमाम जमात जो है वो रुकू में चले गए हैं, तो मैं आऊँगा खड़े होकर पूरे अल्फाज अदा करूँगा, तब तक वो रुकू से अपना सर उठा लेंगे, है ना। तो चूंकि मैं नमाज की नियत ही से आया हूँ सिर्फ तकबीर कह के इमाम के साथ मैं जुड़ सकता हूँ, है ना, अल्फाज लेने की ज़रूरी नहीं है। का मतलब ये है चूँकि पहले ही से मेरी नियत नमाज ही की है, मैंने वजू ही नमाज के लिए किया है, घर से निकल ही रहा हूँ मैं नमाज के लिए, तो मैं डायरेक्ट तकबीर कह के जा सकता हूँ। अब बात आ गई है तो ये भी अर्ज़ कर दूँ, बहरहाल आपको मालूम है चूँकि ये रिकॉर्ड होगी और अपलोड होगी तो हो सकता है कोई ऐसा आदमी भी सुन ले जिसे मालूम ना हो। तो कभी कभी इंसान देर आता है तो रुकू में ज्वाइन होता है, तो दो तकबीर वहाँ इंसान पढ़ता है ना। वो दो तकबीर का मतलब क्या है? एक तकबीर है नियत की, तकबीरतुल इहराम की, और एक नियत है रुकू में जाने की। ये दो तकबीरें हैं, लेकिन हम अक्सर को देखते हैं कि आएंगे मसलन नियत करेंगे फौरन अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर बगैर फासले के दो तकबीर, है ना, ये सही नहीं है। सही कम अज़ कम वलौ बिमक्सिन एक सेकेंड ही का क्यों ना हो दो तकबीरों के दरमियान फासला होना चाहिए, ताकि मुशख्खस हो कि ये नियत की तकबीर है ये रुकू की तकबीर है, है ना। ये अजान और इकामत की तकबीर नहीं है कि हम मिला के बयान कर रहे हैं, बल्कि ये नियत और रुकू की तकबीर है। और तकबीर भी वो कह रहा है तो इतनी उसके पास फुर्सत होना चाहिए कि सुकून से वो खड़ा हो जाए, है ना, एक लम्हे के लिए ही क्यों ना हो, बहरहाल उसे खड़ा होना है। अच्छा, तो दिल में कभी इरादा रख लेना यही काफ़ी है, ज़बान से नियत जारी करना ज़रूरी नहीं है। बहरहाल अच्छा, नियत नमाज में वैसे ही है, नियत का रोल नमाज में वैसे ही है जैसे किसी दरख्त में जड़ का रोल होता है। बहुत तवज्जो कर रहा है ना, क्या मतलब? यानी अगर आप देखेंगे जड़ को तो जड़ जितनी मजबूत होगी दरख्त उतना ही अच्छा होगा, आपकी नियत जितनी अच्छी होगी आपका अमल उतना अच्छा होगा। जड़ बज़ाहिर दिखाई नहीं देती लेकिन पूरे दरख्त का दारोमदार उसी जड़ पर है। इंसान की नियत अमल में दिखाई नहीं देती लेकिन पूरे अमल का दारोमदार नियत पर है, है ना। जैसा वो कुर्बानी वाली आयत है कुरान मजीद में कि खुदा बंदे आलम कहता है अपने बंदों से कि ए बंदो, तुम जो कुर्बानी का जानवर पेश करते हो तो उसका गोश्त और उसका खून मुझ तक नहीं पहुंचता है, बल्कि तुम्हारी नियत है जो मुझ तक पहुंचती है, है ना। तो नियत ही सब कुछ है। अच्छा, और ये भी याद रख लें कि अगर जड़ सही और सालिम है, जड़ सलामत है, तो पूरा दरख्त भी सलामत है। अगर जड़ में खराबी आ गई तो दरख्त भी खुद ब खुद सूख जाता है, सूखने लगता है। तो ऐसे ही नियत अगर खराब हो गई तो उसका अमल भी खराब हो जाता है, फासिद हो जाता है। तो लिहाजा नियत जो है वो दरख्त में जड़ की मानिंद है, यानी बहुत बड़ा उसका रोल है, सब कुछ उसी के ऊपर
डिपेंड है। हम चाहे जितनी भी अच्छी कराहत से नमाज पढ़ें, जितना भी दाऊदी लहजे को अपना लें, लेकिन अगर हमारी नीयत सही नहीं है तो फिर उस नमाज की भी कोई अहमियत नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर है कि आदमी अटेंडेंस डाल रहा होता है ना, जैसे अगर कोई एक बच्चा चला जाए क्लास में, वो तवज्जो कहीं और रखे, टीचर क्या बोल रहा है क्या नहीं उसे पता नहीं है, लेकिन फिर भी टीचर क्या है उसकी हाज़िरी लगा देता है। तो हम लोग भी नमाज के लिए आते हैं तो हाज़िरी लगा देते हैं, लेकिन बच्चे का अंजाम कब पता चलता है? जब वो एग्ज़ाम में बैठता है तब उसे मालूम होता है कि इतने दिन जो मैंने क्लास में शिरकत की, अब वो क्लास कबूल होगी या नहीं, है ना, इसलिए कि तवज्जो उसने किया नहीं है। तो बहरहाल नमाज में भी हम आते हैं, भले हम तवज्जो नहीं रखते, लेकिन फिर भी इस खास तकलीफ़ है, यानी हम अपने वजीफे को पूरा कर रहे हैं, है ना, सिर्फ हाजिरी हम लगा रहे हैं, अब कबूल होना या ना होना ये खुदा के ऊपर है। तो बहरहाल जड़ की मानिंद है नियत। अच्छा, और यही नियत जो है पूरे आमाल का हदफ है। सही, जिस तरीके से अब दूर दराज से लोग यहाँ क्यों आए हैं, ताकि हम पढ़ें, हर किसी का एक हदफ होता है। मैं सुबह से निकलता हूँ तिजारत करूँ, क्यों? ताकि हलाल रोज़ी कमाऊँ। तो हर चीज़ का एक हदफ होता है, तो नमाज का हदफ यही नियत है, और नियत क्या है? अल्लाह से करीब होना है। तो हमारी हर नमाज एक कदम आगे बढ़ने के लिए है परवरदिगार से। सुबह मैंने नमाज पढ़ी तो एक सीढ़ी का जीना मैंने तय किया है, दूसरी नमाज में पढ़ रहा हूँ तो फिर मुझे वहीं पर रुकना नहीं है, बल्कि मेरी नियत को इतना कवी होना चाहिए कि मैं एक और जीने की तरफ आगे बढ़ जाऊँ। तो हर चीज़ का दारोमदार नियत पर ही है, तो नमाज का दारोमदार भी नियत पर भी है, और जिसकी नियत कवी हो, मजबूत हो, तो उसका अमल भी खुद ब खुद मजबूत हो जाता है। अच्छा, और नमाज टोटल नियत से लेकर तशहुद और सलाम तक, आखिरी मरहले तक, बिल्कुल एक सफ़र है जिसकी इब्तिदा तहारत से होती है और उसकी इंतहा रिजायत परवरदिगार से होती है, खुशनुदिये परवरदिगार पर उसकी इंतहा होती है। यानी हम नमाज पढ़ रहे हैं तो एक सफ़र का आगाज कर रहे हैं, तहारत बातिनी और ज़ाहरी से शुरू उसका सफ़र होता है, और नमाज अगर हमारी अच्छी हो गई तो उसका इख्तिताम रिजायत परवरदिगार, खुशनुदिये परवरदिगार, है ना। नमाज में भी हम खड़े होते हैं तो पूरे हमारे दिल को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। बस मैं आखिरी बात अर्ज़ कर दूँ आपकी खिदमत में, शायद दो चार मिनट आगे भी हो गया होगा। तो नमाज के हवाले से ये कि जब इंसान नमाज पढ़ रहा होता है, तो ये हदीस कुदसी है, बहुत तवज्जो करने की ज़रूरत है इसमें, हदीस कुदसी यानी खुदा ही का कलाम ये भी होता है। तो खुदा बंदे आलम कहता है, ऐ मेरे बंदे, जब तू नमाज के लिए खड़ा होता है तो मैं तेरी तरफ ऐसे तवज्जो करता हूँ जैसे तेरे अलावा मेरा कोई और बंदा नहीं है, लेकिन तू है कि नमाज के लिए खड़ा होता है तो ऐसे मेरी तरफ तवज्जो करता है जैसे तेरे एक नहीं कई सारे खुदा हैं, है ना। हम नमाज में खड़े होते हैं तो बिजनेस भी हमारा खुदा है, पैसा भी हमारा खुदा है नमाज में, लेकिन एक तवज्जो हमारी, है ना, बिजनेस के ऊपर है, एक तवज्जो हमारी कारोबार के ऊपर है। तो कितना बेहतरीन पूरा खुलासा इस एक उसमें हो जाता है कि इंसान अगर नमाज के लिए पढ़ता है तो खुदा पूरी तरह उस बंदे की तरफ मुतवज्जे हो जाता है कि ये मुझसे गुफ्तगू कर रहा है। तो बहरहाल ये नियत के हवाले से कुछ मारूजात थे, खुलासा कलाम ये है कि नियत ही सबसे मुहिम चीज़ है अमल में, है ना, जिसकी जैसी नियत होगी अजर भी उसे वैसे ही मिलेगा। इन्नमल आमालु बिन्नियात, तमाम आमाल का दारोमदार नियतों पर मुनहसिर है। खुदा की बारगाह में दुआ है कि खुदा बंद आलम हम सब को खुलूस नियत और सिद्क नियत के साथ आमाल बजा लाने की तौफीक अता फरमाए। वआखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु अला सय्यदना मुहम्मद व आलिहि अत्ताहिरीन।